الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قابل احترام معزز بزرگوں محترم نوجوان دوستوں اور بھائیوں اس حقیقت سے ہم واقف ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جن چیزوں کو بطور آزمائش دنیا میں عطا کیا ہے ان میں سے ایک اہم ترین چیز ایک اہم ترین آزمائش مال ہے اور اس مال کے سلسلے میں انسان کا جو رویہ ہے اس کے بارے میں قرآن مجید میں فرمایا کہ انسان اس مال سے بہت محبت کرتا ہے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدِ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ مال کی محبت میں شدت کے ساتھ مبتلا ہو چکا ہے سورة الفجر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا کہ وہ مال کی محبت میں بری طرح مبتلا ہے اور اس مال کی محبت کے نتیجے میں جو خرابیاں انسان کے اندر پیدا ہوتی ہیں قرآن مجید نے ان خرابیوں کی اصلاح کے لیے ان خرابیوں سے ان بیماریوں سے بچانے کے لیے بھی مختلف قسم کی ہدایات دی ہیں جب انسان اس مال کو مقصود بنا لیتا ہے اور اس مال کی محبت میں بری طرح مبتلا ہو جاتا ہے تو پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اور اللہ کے بندوں کے حقوق ادا کرنے پر آمادہ نہیں ہوتا وہ چاہتا ہے کہ یہ مال میرے پاس محفوظ رہے اور اس مال میں اضافہ ہوتا چلا جائے یہی کیفیت ہے جو اسے بخل پر آمادہ کرتی ہے جس کے نتیجے میں آدمی بخیل ہو جاتا ہے اور ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بخل کو ایک طرح سے ایمان کی ضد قرار دیا ہم سمجھتے ہیں کہ بخیل وہ ہے جو اپنی ذات کے لیے بھی مال کم خرچ کرے لیکن قرآن مجید کی نگاہ میں وہ شخص بھی بخیل ہے جو اپنی ذات پر تو خوب خرچ کرتا ہو اپنی ذات پر اپنے آرام پر اپنے عیش و عشرت پر اپنی عیاشی پر اپنی تفریحوں پر اور اپنی فضول خرچیوں اور اسراف پر بے انتہا خرچ کرتا ہے
लेकिन नेकी की राह में खर्च करने के लिए उसकी जेब से एक पैसा नहीं निकलता। अल्लाह ताला की निगाह में ऐसा शख्स भी बखील है, यानी ख़ुद अपने मफाद के लिए, अपने फ़ायदे के लिए, अपनी ज़ात के लिए तो वो खूब खर्च कर रहा हो, लेकिन अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए वो तैयार नहीं है, तो कुरान की निगाह में ऐसा शख्स भी बखील है। कुरान मजीद में एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, शुह नफ्स, नफ्स की तंगी। शुह नफ्स का मतलब, नफ्स की तंगी का मतलब ये है कि आदमी तंग दिल हो जाता है, तंग नज़र और तंग ज़र्फ़ हो जाता है, और ये असल जड़ है बुख़ल की। जब आदमी तंग नफ्सी का शिकार हो जाए, नफ्स की तंगी का, तंग दिली का शिकार हो जाए, उसका दिल छोटा हो जाए, तो फिर इसके नतीजे में आदमी बखील होता है, बुख़ल में मुब्तला होता है। और ये शुह नफ्स की बीमारी इंतहाई ख़तरनाक बीमारी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस पूरी इंसानी तारीख़ की तरफ इशारा करके ये कहती है कि जिस शख्स के अंदर ये बीमारी पैदा हो गई, उस शख्स को उस बीमारी ने तबाह बर्बाद कर दिया। जिसके अंदर ये कैफियत पैदा हो जाती है, बुख़ल की बीमारी पैदा हो जाती है, तो फिर वो आदमी दूसरों का हक अदा करने के लिए तैयार नहीं होता। दूसरों का हक अदा करना तो दूर की बात, दूसरों का हक मानने के लिए भी तैयार नहीं होता। वो चाहता है कि दुनिया में जो कुछ भी है मुझे हासिल हो जाए, दूसरों को कुछ हासिल ना हो, दूसरों को कुछ ना मिले। दूसरों का हक अदा करना, खुद अपनी तरफ से अदा करना तो दूर की बात, दूसरे अफराद कुछ अगर उसे देते हैं तो इसका दिल दुखने लगता है, इसे तकलीफ़ और परेशानी शुरू हो जाती है। ये अपने हक पर मुतमईन होने के बजाय दूसरों के हकूक़ को भी तलफ करना शुरू करता है, दूसरों के हकूक़ पर दस्त दराजी शुरू कर देता है। ऐसी बीमारी में जब मुब्तला हो जाता है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौमें तबाह बर्बाद हो जाती हैं। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तकुश, ऐ लोगों नफ्स की तंगी से बचो। ये नफ्स की तंगी जिसके नतीजे में आदमी बखील होता है, जिसके नतीजे में वो दूसरों के हकूक़ पर दस्त दराजी करता है, अपने माल में इजाफे का ख्वाहिशमंद और दूसरों के माल को ख़त्म करने का मुतमन्नी होता है, उस शुह नफ्स से, उस नफ्स की तंगी से अपने आप को बचाओ। फ़इन्ना शुहा अहला कमन क़ब्लकुम, इसलिए कि इस शुह नफ्स ने, इस दिल की तंगी ने, इस तंग नफ्सी ने तुमसे पहले कौमों को तबाह बर्बाद किया है। और इसी तंग दिली ने, हमलहुम अला अन सफकू दिमाअहुम, कि इसी तंग दिली ने, इसी शुह नफ्स ने लोगों को, लोगों का खून बहाने पर उकसाया। वस्तहल्लू महारिमहुम, और लोगों की हुरमतों को पामाल करने पर उभारा। यानी जब आदमी इस बुख़ल की बीमारी में मुबतला हो जाता है तो खून बहाता है, लोगों को कत्ल गारत गिरी में मुबतला करता है, और दूसरों के हराम करदा चीज़ को अपने लिए हलाल करार देता है। अबू दाऊद की रिवायत में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमरहुम बिज़ुल्मी फ़ज़लमु, इसी शुह नफ्स से, नफ्स ने, इसी तंग दिली ने उन्हें जुल्म पर आमादा किया तो फ़ज़लमु, उन लोगों ने जुल्म किया। व अमरहुम बिलफुजूरी फ़फ़जरू, इस शुह नफ्स ने, इस दिल की तंगी ने, इस बुख़्ल ने फिस्को फजूर पर उभारा, फिस्को फजूर पर मजबूर किया तो उन्होंने फिस्को फजूर किया। व अमरहुम बिलक़तीअति फ़क़तअू, इसी शुह नफ्स ने क़ता रहमी पर उबारा, ताल्लुकात को काटने पर उबारा, रिश्तों को तोड़ने पर उबारा तो उन्होंने रिश्तों को तोड़ा, क़ता रहमी की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, नसई की रिवायत है कि दो चीज़ें किसी मुसलमान में जमा नहीं हो सकती, यानी ईमान और शुह नफ्स, ये दो चीज़ें आपस में जमा नहीं हो सकती। ईमान जहाँ होगा वहाँ शुह नफ्स नहीं हो सकता। आपको याद होगा पिछले जुमे मैंने ये बात आपके सामने अर्ज़ की थी कि जिस शख्स के दिल में माल की मोहब्बत हो उसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत नहीं हो सकती। अल्लाह की मोहब्बत और माल की मोहब्बत एक दिल में जमा नहीं हो सकते। ये इसी हदीस का मफहूम है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। हमारे एक साथी ने हमसे सवाल किया कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि एक शख्स के दिल में माल की भी मोहब्बत हो और अल्लाह की भी मोहब्बत हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस बताती है कि माल की मोहब्बत और अल्लाह की मोहब्बत एक जगह जमा नहीं हो सकते। इसका मतलब ये है कि जो शख्स माल से इतना मोहब्बत करे कि उस माल की मोहब्बत के मुकाबले में अल्लाह की मोहब्बत को नज़रअंदाज करने लग जाए, दो मोहब्बतों के जमा होने के नामुमकिन होने का मतलब यह है कि आदमी को अल्लाह से इतनी, माल से इतनी मोहब्बत हो कि अल्लाह की मोहब्बत मगलूब हो जाए, माल की मोहब्बत गालिब आ जाए, खुदा की राह में माल खर्च करने का मौका आए
तब उस वक्त इम्तिहान होगा कि इसके दिल में माल की मोहब्बत है या अल्लाह की मोहब्बत। अगर खुदा की राह में माल खर्च करते हुए उसके दिल को तंगी होती है, उसका दिल परेशान होता है, उसके नतीजे में वो माल ज़्यादा खर्च कर सकता हो लेकिन खर्च में कमी करता है, या फिर खुदा की राह में वो माल खर्च नहीं करता, तो इसका मतलब यह है कि उसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत नहीं है, माल की मोहब्बत है। लेकिन अगर ऐसे मौके पर वो खुदा के राह में माल खर्च करने के लिए तैयार हो, उसे तकलीफ़ होती है तो तकलीफ़ को बर्दाश्त करे सिर्फ इसलिए कि खुदा की राह है, सिर्फ इसलिए कि नेकी की राह है, अगर इस तरह वो माल खर्च करता है तो इसका मतलब यह है कि उसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत है, माल की मोहब्बत नहीं। दोनों में से किसी एक ही चीज़ की मोहब्बत शदीद हो सकती है। इसी चीज़ की तरफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान और शुह नफ्स, ईमान और तंग दिली, ये दोनों एक दिल में जमा नहीं हो सकते। इसी तरह बुखारी की एक और रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो खसलतें ऐसी हैं जो किसी मुसलमान के अंदर जमा नहीं हो सकती, एक बखीली है और एक बदखुल्की है, बदअखलाकी है। कुरान मजीद ने सूरह हश्र की आयत नंबर 9 में फरमाया वमन यूका शुह नफ्सिही फाउलाइक हुमुल मुफ्लिहून। अल्फाज पर आप गौर करके देखें, शुह नफ्स दिल की तंगी, जिसकी तफसील मैंने आपके सामने रखी है कि जब उसके दिल में ये तंगी पैदा हो जाती है तो फिर दूसरों का हक अदा नहीं करता, दूसरों का हक मारता है, अपने हक पर मुतमईन नहीं होता, दूसरों के हुकूक तल्फी करता है। ऐसी बीमारी जब किसी शख्स के अंदर पैदा हो जाती है, ऐसा फसाद और फसाद की जड़ में अगर ये शख्स मुबतला हो जाता है तो फिर उस बीमारी से बचना उसके लिए मुश्किल हो जाता है। हाँ, अल्लाह की अगर तौफीक हो तो वह बच सकता है। कुरान मजीद में फरमाया कि वमन यूका शुह नफ्सिही, जो शख्स दिल की तंगी से बचा लिया गया, ये नहीं फरमाया कि जो शख्स दिल की तंगी से बच गया, ये नहीं फरमाया, बल्कि ये फरमाया कि जो बचा लिया गया, यानी दिल की तंगी से वही शख्स बच सकता है जिस पर अल्लाह की तौफीक हो, वरना ये इतनी खतरनाक बीमारी है कि आदमी उससे आसानी से बच नहीं सकता। फरमाया कि वही कामयाब है जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने तंग दिली से बचा लिया। इस खौफनाक बीमारी को ख़त्म करने के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्फाक का हुक्म दिया कि माल की मोहब्बत कम हो तो खुदा के राह में माल खर्च किया जाए, इन्फाक किया जाए। और इसी के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इसी के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने ज़कात का भी हुक्म दिया। जाहिर सी बात है कि ये बीमारी ऐसा नहीं कि सिर्फ उम्मत मुहम्मदिया के अंदर पैदा हो सकती थी, हर इंसान के अंदर ये बीमारी पैदा हो सकती थी। चुनांचे आप देखें, हर दौर के हर नबी के लिए नबी करीम अल्लाह तबारक व ताला ने हर नबी की उम्मत के लिए ज़कात को ज़रूरी करार दिया। ज़कात जिसकी तफसील आपके सामने आई, ये सिर्फ उम्मत मुहम्मदिया पर नहीं बल्कि कुरान मजीद में कहा गया कि पिछले उम्मतों पर भी ये ज़कात फ़र्ज थी, ये ज़कात ज़रूरी थी। सूरह अंबिया की आयत नंबर 73 उठाएँ, जलीलुल क़द्र अंबिया का जिक्र करके अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि वजअलनाहुम अइम्मतन यहदून बिअम्रिना, हमने इन्हें अइम्मा बनाया जो हमारे हुक्म के मुताबिक लोगों की रहनुमाई करते हैं। वअउहैना इलैहिम फ़िअलल खैरात, हमने इन नबियों की तरफ खैर के कामों की वही की। वइक़ामस्सलाह वईताअज़्ज़काह, नमाजों को कायम करने की वही की और ज़कातों को अदा करने का हुक्म दिया। तो ज़कात का हुक्म पिछले अंबिया पर भी था। सूरह मरियम आयत नंबर 55 में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया कि वकान यामुरु अहलहु बिस्सलाति वज़्ज़कात, वो अपने घर वालों को नमाज का हुक्म देते थे और ज़कात का हुक्म देते थे। कौन? हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। सूरह आराफ की आयत नंबर 156 में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए दुआ की अल्लाह ताला से, फरमाया कि वक्तुब लना फी हाज़िहि दुनिया हसना वफिल आखिरा, ऐ मौलाए करीम हमारे लिए इस दुनिया में भी और आखिरत में भी भलाई नसीब फरमा। तो अल्लाह तबारक व ताला ने जवाब देते हुए फरमाया कि रहमती वसीअत कुल शई, मेरी रहमत हर चीज़ पर छाई हुई है, लेकिन फसअक्तुबुहा, ये रहमत मैं उन लोगों पर वाजिब करूँगा, लिल्लज़ीन यत्तकून व युतून अज़्ज़का, जो लोग तकवा इख्तियार करें और जो ज़कात अदा करें। किससे कहा जा रहा है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से। सूरह माईदा की आयत नंबर 12 में मूसा अलैहिस्सलाम के चुनिंदा बनी इसराइल के चुनिंदा अफराद को मुखातब करके अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नी माअकुम, मैं तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन कब? लइन अकमतुमुस्सलात वआतैतुमुज़्ज़का, अगर तुम नमाजों को कायम करो और ज़कात अदा करो और फ़लाँ फ़लाँ खसूसियात तुम्हारे अंदर होंगी, तब मैं तुम्हारे साथ रहूँगा, तब मैं तुम्हारे गुनाह माफ़ करूँगा। सूरह मरियम की आयत नंबर 31 में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र किया गया, वो फरमाते हैं कि वजअलनी मुबारकन, कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे बाबरकत बनाया, ऐ नमा कुंतु, मैं जहाँ कहीं रहूँ। वऔसानी बिस्सलाति वज़्ज़का, और अल्लाह तआला ने मुझे नमाज का और ज़कात का हुक्म दिया।
ईसा अलैहिस्सलाम का, मूसा अलैहिस्सलाम का, बनी इसराइल का, उलुल अज़्म पैगंबरों का जिक्र करके अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हमने उनके ऊपर ज़कात ज़रूरी करार दी, ज़कात को फ़र्ज़ किया था। चुनांचे इस उम्मत के लिए जो ज़कात की फ़र्ज़ियत पिछले जुमे आपके सामने आयात और अहादीस की रोशनी में आपके सामने वाज़ह की गई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर उस शख्स से जो इस्लाम में दाखिल होता और इस्लाम में दाखिल होने का इकरार करता उससे ये अहद लेते कि तुम इस बात की गवाही दोगे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, इस बात की गवाही दोगे कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, और नमाज को कायम करोगे और ज़कात अदा करोगे। और हज़रत मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में जिस वक्त यमन का गवर्नर बनाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा था तो उस वक्त फरमाया था कि लोगों से कहना कि तुम पर अल्लाह तबारक व तआला ने ज़कात फ़र्ज़ किया, कद फ़र्ज़ अलैहिम सदक़तन मिन अमवालिहिम, कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर उनके मालों में ज़कात फ़र्ज़ की। ये जो ज़कात है इसकी फ़र्ज़ियत के बारे में आपके सामने आयात और अहादीस आए, इसकी अहमियत का जिक्र कुरान मजीद के अंदर बयान किया गया, जहाँ इसके फ़र्ज़ होने का जिक्र मिलता है वहीं जो लोग इस ज़कात की अदायगी में टाल मटोल करते हैं, जो लोग इस ज़कात को अदा नहीं करते या फिर ज़कात को मानने के लिए तैयार नहीं, ऐसे लोगों के लिए वईदें भी कुरान मजीद के अंदर और अहादीस के अंदर बयान की गई। सूरह तौबा की इब्तदा में खुतबे के आगाज़ में मैंने सूरह तौबा की आयत नंबर 34 और 35 आपके सामने तिलावत की। अल्लाह तबारक व तआला ने ज़कात का तज़किरा फरमाया, फरमाते हुए कहा कि जो लोग अल्लाह के दिए हुए माल को जमा जमा करके रखते हैं, अल्लज़ीना यकनिज़ूना अज़्ज़हबा वल्फिज़्ज़ा, जो लोग ख़ज़ाना बना कर रखते हैं सोने और चांदी को, वला युन्फिकूनहा फ़ी सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते में उस माल को खर्च नहीं करते हैं, माल को खर्च करने में सबसे पहले ज़कात आती है, वला युन्फिकूनहा फ़ी सबीलिल्लाह, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग जो ज़कात को अदा नहीं कर रहे हैं, अल्लाह के राह में खर्च नहीं कर रहे हैं, फ़बशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, ऐसे लोगों को दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी दीजिए, बेअज़ाबिन अलीम, उस अज़ाब की तफसील अल्लाह ताला ने बयान फरमाई, यौम युहमा अलैहा फी नारी जहन्नम, उस माल को जहन्नम की आग में तपाया जाएगा, फतुकवा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम, और उस माल से, उस आग में तपा कर उस माल को, उस ख़जाने को, उनके पेशानियों को दागा जाएगा, उनके पहलुओं को दागा जाएगा, उनकी पीठों को दागा जाएगा, और कहा जाएगा कि हादा मा कनस्तुम, यही है वो माल जिसे तुमने खजाना बना कर रखा था, जिसे जमा जमा कर रखा था, फ़ज़ूक़ू मा कुंतुम तकनिज़ून, अब चखो उस खजाने का मज़ा जो तुम जमा कर रहे थे। तो कुरान मजीद पूरी वजाहत के साथ फरमाता है कि जो लोग माल में से ज़कात अदा नहीं करते वो माल उनके लिए क़यामत के दिन वबाल जान बनने वाला है। बुखारी शरीफ की रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन इस माल को जिसमें ज़कात अदा नहीं की गई तपा कर गंजे सांप की शक्ल में तब्दील कर दिया जाएगा, खौफनाक सांप की शक्ल में। हदीस में उस सांप की जो सिफत बयान की गई वो ये कि वो गंजा होगा, उसके आँख के ऊपर दो काले निशान होंगे। अरबी जबान में ये जो सिफत बयान की जाती है उसके खौफनाकी की तरफ इशारा करने के लिए, इंतहाई ख़तरनाक सांप, वो सांप जो हमारा असल माल होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इंसान के जबड़े को पकड़कर कहेगा कि अना कंजुक, मैं तेरा खजाना हूं, अना मालुक, मैं तेरा माल हूं जिस माल में से तूने ज़कात अदा नहीं की। ये कहने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह आले इमरान की आयत नंबर 180 तिलावत करते हैं और फरमाते हैं, कुरान मजीद में कहा गया कि वला यहसबन्नल्लज़ीन यबखलून, वो लोग जो अपने माल में बुखल करते हैं वो ये न समझें, जब खलून बिमा आता हूँ अल्लाह मिन फजली, कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फजल से जो माल उन्हें अता किया था उस माल में बुखल करने वाले ये ना समझें कि हुआ खैर अल्लाहुम, कि वो उनके लिए बहुत अच्छा है, हम माल जमा कर रहे हैं बहुत अच्छा होगा हमारे लिए, नहीं, बल हुआ शर अल्लाहुम, ये उनके लिए शर है, यह उनके लिए बुराई है। सयुतवकून मा बखिलु बिही यौमल क़ियामा, जिस माल में वो बुखल कर रहे थे क़यामत के दिन उसका तौक बनाकर उनके गले में डाला जाएगा। ये इसी आयत की तशरीह है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, जिसे बुखारी, इमाम बुखारी ने जिक्र फरमाया। इमाम मुस्लिम रिवायत करते हैं कि इस माल को आग की तख्तियों की शक्ल में लाया जाएगा, आग में तपाया जाएगा और इंसान के जिस्मों को दागा जाएगा। ये जो वईदें हैं आखिरत से मुतालिक, लेकिन आप गौर करके देखें अहादीस में ज़कात अदा न करने वाले
अल्लाह का हक अदा न करने वालों का जो अंजाम है सिर्फ आखिरत में बुरा नहीं होगा बल्कि इसका वबाल दुनिया में भी पड़ने वाला है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस इसकी वजाहत करती हैं। इमाम हाकिम ने, इमाम बैहकी ने रिवायत किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मा मना कौमुन ज़कात, जो कौम ज़कात अदा नहीं करती, जिस कौम ने ज़कात अदा करने से मना कर दिया, इल्ला बतलाहुमुल्लाहु बिस्सनीन, अल्लाह तबारक व ताला उन्हें क़हत साली में मुबतला कर देता है, सूखे में मुबतला कर देता है। लम यमनउ ज़कात अमवालिहिम, इब्ने माजा की रिवायत है, लम यमनउ ज़कात अमवालिहिम, इन लोगों ने अपने माल की ज़कात का इनकार नहीं किया, इल्ला मुनिउल क़त्र मिनस समा, इल्ला एक आसमान से उनके लिए बारिश रोक दी जाती है। और फरमाया कि लौ लल बहाइम, अगर जानवर ना होते तो लम यमतरू, इन्हें बारिश ना मिलती। इंसानों को बारिश मिल रही है तो सिर्फ इस वजह से कि ये इनके पास जानवर मौजूद हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने उन जानवरों पर, उन चौपायों पर रहम किया, वरना ज़कात अदा न करने न करके इंसानियत इस काबिल थी कि अल्लाह तबारक व तआला बारिश का एक कतरा उन्हें न देता। हुबिसा अनहुमुल क़त्र, आसमान से कतरा रोक दिया जाता उनके लिए। इमाम बुखारी ने एक जगह पर जिक्र फरमाया, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा की रिवायत है, आप रज़ी अल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा खालतत सदक़तु मालन इल्ला अहलकत, जिस माल में ज़कात का माल मिल गया, जिस माल में ज़कात शामिल हो गया, उस ज़कात ने उस पूरे माल को हलाक कर दिया, वो ज़कात का माल पूरे माल को ख़राब कर देता है। इसका मफहूम मैंने आपके सामने अर्ज़ किया था कि जिस शख्स ने ज़कात का हकदार ना होने के बावजूद ज़कात का माल हासिल करके अपने माल में शामिल कर लिया, उसका सारा माल ज़ाय हो जाएगा। एक दूसरा मफहूम यह है कि जो शख्स, जिसके पास माल है, ज़कात वाजिब हुई, उसके बावजूद उसने ज़कात का माल नहीं निकाला, तो ज़कात का वो माल बकिया सारे माल को ख़राब कर देगा। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा की रिवायत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अबू दाऊद की रिवायत है कि जो लोग अल्लाह की रज़ा के लिए ज़कात अदा करते हों, मन आताहा मुतजरन, अल्लाह तबारक व ताला से अजर की उम्मीद लगाकर, अल्लाह से बेहतरीन बदले की उम्मीद लगाकर जो लोग ज़कात अदा करेंगे, फलहु अजरुहा, उन्हें उसका अजर मिलेगा, ज़कात अदा करने का अजर मिलेगा। वमन मनअहा, और जो लोग ज़कात अदा नहीं करेंगे, फइन्ना आखिदुहा, फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हम जबरन उनसे ज़कात का माल वसूल करेंगे, व शत्र मालिहि, और उनका आधा माल हम जब्त कर लेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात, यह हदीस बताती है कि अगर इस्लामी हुकूमत हो, इस्लामी सल्तनत मौजूद हो, तो उसका हक है, उसकी जिम्मेदारी यह है कि जो लोग ज़कात अदा ना करें जबरन उनसे ज़कात वसूल करें। क्यों? इसलिए कि वह अल्लाह का हक है, अल्लाह के दिए हुए माल का हक है, उस हक को रोकने की इजाज़त नहीं। मजीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह जो फरमाया कि वशत्रा माल ही, उनका आधा माल जब्त कर लेंगे, ये असल में एक अमीर को, अमीरुल मोमिनीन को इख्तियार दिया गया है कि वो अगर मुनासिब समझता है तो उनका आधा माल जब्त कर सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह अहादीस बताती हैं कि ज़कात के अदा न करने से सिर्फ उखरवी अज़ाब नहीं, आखिरत के अज़ाब की वईद नहीं, बल्कि दुनिया के अंदर भी अज़ाब की वईद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी। यही वजह है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल के बाद लोगों ने ज़कात का इनकार कर दिया, ज़कात देने से मना कर दिया, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ने उनके ख़िलाफ़ तलवार उठाई, क़िताल के लिए तैयार हुए। क्यों? इसलिए कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु ये जानते हैं कि कुरान मजीद ने ज़कात अदा न करने वालों के बारे में क्या हुक्म दिया है। कुरान मजीद में जैसे सूरह तौबा की आयत नंबर 5 के हवाले से मैंने आपके सामने अर्ज़ किया था कि जो लोग ज़कात अदा नहीं करते वो इस काबिल हैं कि उनके खिलाफ तलवार उठाई जाए। हम नमाज अदा करते हैं, रोज़े रखते हैं, हज अदा करते हैं, ये इस्लाम के अरकान हैं, इस्लाम के सुतून हैं, इन सुतूनों की अदायगी ना होने के नतीजे में क्या मकाम है इंसान का? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? नमाज फ़र्ज़ है, रोज़ा, ज़कात और हज फ़र्ज़ हैं। कुरान मजीद की आयात का, अहादीस का मुताला करके देखें, इन फ़राइज़ की अदायगी ना होने के नतीजे में आदमी का ईमान ख़तरे में पड़ जाता है। कहीं कुफ्र का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, मन तरका सलात मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र, जिस शख्स ने जानबूझ कर नमाज को तर्क किया उसने कुफ्र किया, वो काफिर हुआ। हज के बारे में क्या फरमाया? वलिल्लाहि अलन्नास हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, अल्लाह तबारक व तआला का हक है इंसानों पर कि जिसके पास हज करने की ताकत है वह हज करे। वमन कफर फइन्नल्लाह गनीयुन अनिल आलमीन, और जो कुफ्र करे अल्लाह तबारक व तआला तमाम आलम से बेनियाज। क्या मतलब? मतलब है कि इस्तेताअत के बावजूद भी जो शख्स हज नहीं करता वो असल में कुफ्र करता है।
बिल्कुल इसी किस्म की आयत, इसी किस्म की बातें अल्लाह तबारक व तआला ने ज़कात के सिलसिले में बयान फरमाई। फरमाया कि मुशरिकों को तुम कत्ल करो, मुशरिकों को पकड़ो, मैदान जंग के मौके पर हुक्म दिया गया। हाँ, अगर वो अपने शिर्क से कुफ्र से तौबा करें और नमाज अदा करें और ज़कात अदा करें। अगर ज़कात अदा नहीं करते, कलमे का इकरार कर लिया, नमाज की पाबंदी कर रहे हैं लेकिन ज़कात को कबूल नहीं करते हैं, तो अब जंग बंदी नहीं की जाएगी, उनके खिलाफ जंग जारी रखी जाएगी। क्या मतलब? मुसलमानों की तरफ से, इस्लामी हुकूमत की तरफ से जंग सिर्फ उन लोगों के खिलाफ की जाती है जो हालत शिर्क में, हालत कुफ्र में मुबतला हों और इस्लामी हुकूमत के खिलाफ बरसरे पैकार हों। उन लोगों के साथ शामिल किया अल्लाह तबारक व तआला ने उन अहल ईमान को, उन मुसलमानों को, उस ईमान का दावा करने वाले को जो ज़कात अदा नहीं करता। नबी करीम सल्लल्लाहु हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, सूरह आराफ की जो आयत मैंने आपके सामने पेश की, आयत नंबर 156, उसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो दुआ की थी, उस दुआ के अल्फाज क्या थे? वक्तुब लना फी हादिही दुनिया हसना, ऐ बारी ताला इस दुनिया में हमारे लिए भलाई नसीब फरमा, वफिल आखिरा और आखिरत में, दोनों जगह की भलाई की दुआ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने की थी। अल्लाह तबारक व तआला ने दोनों जगह का जवाब दिया और फरमाया कि काला अजाबी उसीबु बिही मन अशा, मेरा अजाब उस शख्स को पहुंचेगा जिसे मैं चाहूंगा, व रहमती वसीअत कुल्ल शय, और मेरी रहमत हर शख्स पर, हर चीज पर घेरी हुई है। फसअक्तुबुहा लिल्लज़ीन यत्तकून व युतून अज़्ज़का, मैं अपनी रहमत उन लोगों के लिए जरूरी करार देता हूँ, उन लोगों के लिए के ऊपर मैं अपनी रहमत को वाजिब करता हूँ जो यत्तकून, जो तकवा इख्तियार करते हैं, व युतून अज़्ज़का, और ज़कात अदा करते हैं। इस आयत से मालूम होता है कि जो लोग ज़कात अदा नहीं करते, ऐसे लोगों के लिए दुनिया में भी अजाब होता है, आखिरत में तो अजाब होगा। इस आयत से, इस दुआ से, इस दुआ के जवाब से अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जो लोग तकवा इख्तियार करेंगे, जो लोग ज़कात अदा करेंगे, ऐसे लोगों तक मेरी रहमत पहुंचेगी, और जो लोग मुत्तकी नहीं होंगे, जो लोग ज़कात अदा नहीं करेंगे, दुनिया में भी उन्हें हमारी तरफ से अजाब नसीब होगा, दुनिया में भी वो रहमत से महरूम होंगे और आखिरत में भी अल्लाह तबारक व तआला के अजाब के मुस्तहिक होंगे। इसकी, इसी खौफनाकी की वजह से हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया था, वल्लाह खुदा की कसम, लउकातिलन मन फर्रक बैन अस्सलाति वज़्ज़का, मैं यकीनन किताल करूंगा, जंग करूंगा उस शख्स के खिलाफ जो नमाज और जक़ात में फ़र्क करता है, नमाज को फ़र्ज समझता है, नमाज अदा करता है, नमाज मस्जिद में आकर इज्तमाईत के साथ अदा करता है लेकिन जक़ात को फ़र्ज नहीं समझता, या फ़र्ज तो समझता है लेकिन इज्तमाई तरीके से अदा करने की कोशिश नहीं करता। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि इस तफरीक की वजह से, इस फ़र्क की वजह से मैं उनके खिलाफ जंग करूँगा, इनके खिलाफ किताल करूँगा। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नमाज और ज़कात दोनों इकट्ठी फ़र्ज हैं, नमाज भी फ़र्ज है, ज़कात भी फ़र्ज है, लिहाजा जो शख्स ज़कात अदा नहीं करता उसकी नमाज कबूल नहीं होती। आप अंदाज़ा करके देखें नमाज और ज़कात में फ़र्क करने का क्या अंजाम बताया गया। नमाज की तो अहमियत है, ज़कात की अहमियत नहीं है। नमाज की फ़र्जियत का इकरार है, ज़कात की फ़र्जियत का इकरार नहीं। यह तफरीक है नमाज और ज़कात के अंदर। फरमाया कि जो लोग ज़कात अदा नहीं करते उन लोगों की नमाज कबूल नहीं। यह है ज़कात की अहमियत, यह है ज़कात का मकाम। तो इस ज़कात के ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला ने न सिर्फ ये कि हमारे अपने माल की पाकिजगी का अहतमाम फरमाया, हमारे अपने नफ्स की, अपने दिल की, अपने कल्ब की, अपने दिमाग की तथीर और पाकी का अहतमाम फरमाया। ये इसके ज़रिए से, इस ज़कात के ज़रिए से कल्ब की तथीर होगी, दिल अगर पाक होगा तो हम शुह नफ्स से महफूज होंगे, इस शुह नफ्स से बचने के नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला के मोहब्बत में इजाफा होगा और अल्लाह तबारक व तआला के हुकूक और अल्लाह तबारक व तआला के बंदों के हुकूक की अदायगी में सहूलत होगी। अल्लाह तआला से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ज़कात की अहमियत के मुतालिक और ज़कात के तफसीलात के मुतालिक समझने के अल्लाह तबारक व तआला हमें तौफीक नसीब फरमाए। ज़कात के जो अहकाम हैं, ज़कात के मुतालिक जो तफसीलात हैं, उन तफसीलात को जानकर उन अहकाम पर अमल पैरा होने के अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को तौफीक और सआदत नसीब फरमाए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم।